दोस्तों 1 टन का स्प्लिट एसी है। इसमें कॉइल में लीकेज था। हम लोग इसका लीकेज बनाने आए थे। लीकेज हमको मिल नहीं रहा था, फिर हम लोगों ने इसका पूरा इंडोर उतारा, प्रेशर डाल के इसको बाल्टी में डुबाया, तब जाके इसका हमको लीकेज मिला। फिर हमने इसका एक एक करके सारे बैंड को हमने ब्रेजिंग मारा। लीकेज तो एक ही जगह था, पर सारे बैंड को ब्रेजिंग मारा कि भविष्य में दूसरा कभी लीकेज ना हो इसमें बैंडों में। तो फाइनली इसको अच्छे से सारा ब्रेजिंग करके फिर हम लोग इसको फिट किए। थैंक यू।